आज मैं आपके सामने बनाने जा रही हूँ भिंडी फ्राई। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आइए देखिए इसको कैसे बनाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल होम स्टाइल कुकिंग विद संगीता। भिंडी को अच्छे से धोकर हमने 2 पार्ट में कट कर लिया है। गैस पर हमने कढ़ाई रखी है। कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें 5 से 6 बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। ये देखिए ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब जो हमने भिंडी कट करके रखी है हम उसको डालेंगे। ध्यान रहे हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसको 2 मिनट तक अच्छे से पकाना है और इसको लगातार चलाते रहना है। ये देखिए 2 मिनट बाद हमारी भिंडी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसको निकाल लेंगे। ऐसे ही सेम प्रोसेस से हम बाकी जो हमने भिंडी कट करके रखी हैं उनको भी फ्राई कर लेंगे और उनको भी लेंगे। ध्यान रहे हमें भिंडी को मीडियम फ्लेम पर ही 2 मिनट तक अच्छे से पकाना है। हमें इन्हें ज़्यादा नहीं पकाना है। ये देखिए जो कढ़ाई में बाकी तेल बचा है, भिंडी का तड़का तैयार करेंगे। ये देखिए 1 चम्मच अजवाइन लिया है, 1/4 टेबलस्पून हींग लिया है। भिंडी को हम अजवाइन में बनाते हैं जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मीडियम फ्लेम पर इसे 2 सेकंड तक अच्छे से पकाएंगे। अब हम इसमें जो हमने प्याज थोड़ा मोटा कट करके रखा है उसको डालेंगे। हम इसे मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब जो हमने भिंडी फ्राई करके रखी हैं हम उनको इसमें डालेंगे। हम इसको धीरे धीरे अच्छे से मिक्स करेंगे प्याज के साथ। हमें इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है, नहीं तो भिंडी जल जाएंगी और उनका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। हम इसे ढककर 2 से 3 मिनट के लिए रख देंगे। अब हम भिंडी का मसाला तैयार करते हैं। ये हमने 2 चम्मच फ्रेश दही लिया है, 1 टेबलस्पून नमक आप अपने स्वादानुसार भी ले सकते हैं, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टेबलस्पून गरम मसाला। अब हम इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें इन्हें धीरे धीरे अच्छे से मिक्स करना है। अब हम इसमें 1/4 टेबलस्पून अमचूर पाउडर डालेंगे जिससे कि इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए मसाला हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसमें नींबू डालेंगे। ये मैंने 1 नींबू लिया है जिसका रस निकालकर मैं इसमें डाल रही हूँ। अब हम इसको भी अपने मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अब हम भिंडी को चेक करेंगे। 2 मिनट बाद हम इसको देखेंगे। देखिए हमारी भिंडी 80% अच्छे से पक चुकी है। अब जो हमने मसाला रेडी किया है हम उसको इसमें डालेंगे। जिस बाउल में मैंने मसाला रेडी किया था उसी में थोड़ा सा पानी मिक्स करके मैं इसमें डालूँगी। अब हम इसको अच्छे से चलाएंगे। ये देखिए ये देखने में कितनी स्वादिष्ट लग रही हैं। अब हम इसको ढककर दोबारा से 2 मिनट के लिए रख देंगे। 2 मिनट बाद हम इनको चेक करेंगे। ये देखिए हमारी भिंडी अच्छे से बन चुकी हैं। अब हम इनको चलाएंगे। ये रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इनको सर्व करेंगे। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को ज़रूर मिल जाए। थैंक यू।